दोस्तों इस तरीके का ब्लूटूथ हेडफोन अगर हमारा ख़राब हो जाता है तो उसको हम लोग फेंक देते हैं, जबकि यहाँ पे ज़्यादा कुछ समस्या नहीं होता है। इसमें ज़्यादातर प्रॉब्लम ये आता है कि इसमें स्पीकर नहीं बजता है। ये जो है आपके फ़ोन में कनेक्ट हो जाता है। फ़ोन का हमारा जो गाना कोई प्ले करते हैं तो गाना प्ले भी हो जाता है, यहाँ पे कनेक्टेड होता है, बट यहाँ पे जो है आपको कुछ भी सुनने को नहीं मिलता है। तो हम लोग क्या करते हैं, इसे फेंक देते हैं, ना ही इसे बनवाने की सोचते हैं और ना ही ये चीज़ कोई बनाता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊँगा कि ये कितना छोटा-सा फ़ॉल्ट हो सकता है और उसको जो है अपने से भी आप ठीक कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसे कनेक्ट कर दिया है और इसको जो है मैं आपको यहाँ पे कोई जो सॉन्ग है इसको हम प्ले करके और यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए, यहाँ पे ये जो है कोई सॉन्ग को प्ले कर लेते हैं, ये कनेक्टेड हो चुका है। तो यहाँ पर चलिए कोई नॉन कॉपीराइट यहाँ पे चलाते हैं म्यूज़िक को। तो देखिए, यहाँ पर देख सकते हैं ये जो है मेरा सॉन्ग यहाँ पे प्ले हो गया है। यहाँ पे वॉल्यूम को मैंने पूरा बढ़ा दिया। अब यहाँ पे मैं आपको सुना रहा हूँ, देखिएगा। यहाँ पर कोई भी आपको साउंड शायद सुनाई नहीं दे रहा होगा। तो यहाँ पर भी मैं आपको सुनाऊँ, देखिए। यहाँ पर आपको साउंड सुनाई नहीं दे रहा होगा। कभी-कभी ऐसा भी देखा जाता है कि एक में बजता है, एक में नहीं बजता है। कभी-कभी बजता है, कभी-कभी नहीं बजता है। यहाँ पे दोनों में नहीं बज रहा है। तो इस तरीके का फ़ॉल्ट इस वाले हेडफ़ोन में आना कोई बड़ी बात नहीं है। तो इसको ठीक करने के लिए आपको क्या करना होगा, ये जो स्पीकर यहाँ पे दिखाई दे रहा है, यहाँ पे कोई-कोई लॉक किया होता है और कोई-कोई यहाँ पे गम से साटा गया होता है। तो जो भी हमारा गम वाला होता है, उस पे आपको पेट्रोल से थोड़ा-सा यहाँ पे लगाएँगे इसके आस-पास में, तो ये जो है उसका गम फट जाता है, मतलब कट जाता है और इसको हम ऐसे हाथ से खोलें तो खुल जाएगा। बट यहाँ पे गम नहीं है, ऐसे मैंने हाथ से ही खोला तो ये खुल गया, देखिए। तो यहाँ पर इस तरीक़ा से आपको खोल लेना है और खोल के आपको आहिस्ता से ये जो स्पीकर है इसको हम बाहर निकालेंगे। देखिए, यहाँ पे मैंने बाहर निकाल लिए। अब यहाँ पे हमें टेस्टिंग करना होगा मल्टीमीटर से। तो मल्टीमीटर को हम रखेंगे बजर के रेंज में और यहाँ पर हम दोनों पॉइंट पे सटा के देखेंगे। यहाँ पे आपको बीप आएगा या यहाँ पे कुछ रीडिंग हमें मिलेगा। सबसे पहले इसको हम ऑफ़ कर लेते हैं, क्योंकि मैंने इसे ऑन किया था। तो ऑफ़ कर लेंगे तो इसका जो है रीडिंग हमारा वहाँ स्पीकर पे भी आ सकता है, तो इसलिए इसको हम ऑफ़ कर लेंगे, ठीक है। और उसके बाद में जो है यहाँ पे कंटिन्यूटी को चेक करेंगे। तो चलिए यहाँ पे दोनों पॉइंट पे हम यहाँ पे लगाएंगे। तो यहाँ पर देखिए मल्टीमीटर में आपको कुछ रीडिंग दिखाई दे रहा है। यहाँ पे रीडिंग 50 दिखा रहा है, बट आपके में हो सकता है ये रीडिंग कम हो सकता है या ज़्यादा हो सकता है। तो ये आपके स्पीकर पे डिपेंड करता है। तो यहाँ पर इसे भी हम खोल लेते हैं। जैसे मैंने उसे खोला है ऐसे ही इसी को खोल लेंगे। देखिए, यहाँ पर इसको भी मैंने खोल लिया है और यहाँ पर जो है इसे हम बाहर निकालेंगे और सेम उसी तरीक़ा से यहाँ पर भी हम चेक करेंगे। यहाँ पे 2 पॉइंट होता है, तो दोनों पॉइंट पे हम जो है दोनों प्रोब को लगाएंगे और यहाँ पर भी देखेंगे कि हमारा कितना रीडिंग मिल रहा है। देखिए, यहाँ पर भी वही रीडिंग है 50 के आसपास। तो ये रीडिंग सही है। अगर यहाँ पे रीडिंग नहीं मिलता है तो आपका स्पीकर ख़राब माना जाएगा। तो आप स्पीकर को चेंज कर देंगे, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और कभी-कभी ऐसा भी देखा जाता है कि यहाँ से वायर टूट जाता है, आपका स्पीकर सही होता है बट यहाँ से वायर को यहाँ से टूटा हुआ मिलता है। तो यहाँ पर वायर ठीक है, यहाँ पे स्पीकर भी ठीक है। तो उसके बाद में इसे हम खोलेंगे। इसको खोलने के लिए देख लेंगे हमारा गम से अगर सटा गया है तो यहाँ पर हम जो भी जॉइंट है, जॉइंट पे हमारा पेट्रोल डाल लेंगे और उसके 1-2 मिनट के बाद हम खोलेंगे। खोलने का यहाँ पे तरीका होता है, ये जो वायर निकला होता है यहीं पे आपको गैप मिल जाता है। तो इसी गैप में आपको कोई नोकीला चीज़ लगाना है, जैसे मैं स्क्रू ड्राइवर ये लगा रहा हूँ और ये जो ऊपर हम तानेंगे तो ये खुल जाएगा। देखिए कितना आसानी से खुल गया। तो इसी तरीक़े से आपको खोलना होता है। ये जो वायर यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ से जॉइंट किया गया है। तो ये हो सकता है अंदर से वायर ख़राब हो या जो हमारा होता है किट से ही प्रॉब्लम हो या हमारा इधर का वायर ख़राब हो। तो यहाँ पे हम कंफर्म करेंगे। तो कंफर्म करने के लिए हम क्या करेंगे, जो मल्टीमीटर है मल्टीमीटर से यहाँ पे चेक करेंगे, उसके बाद में यहाँ पे हम खोलेंगे। तो चलिए जो है मैं आपको मल्टीमीटर से चेक करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर इस स्पीकर का यहाँ पे जॉइंट है, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, चेक करेंगे। तो देखिए
यहाँ पर आपको कोई भी रीडिंग नहीं मिल रहा है, जबकि यहाँ पे हमारा स्पीकर वाला रीडिंग यहाँ पे आना चाहिए था। तो जो वाला हमारा स्पीकर का रीडिंग था वो स्पीकर का रीडिंग यहाँ पर भी मिलना चाहिए था, बट यहाँ पे कोई भी रीडिंग नहीं है। देख सकते हैं यहाँ पे कोई भी रीडिंग नहीं है। तो इससे हमारा ये कंफर्म होता है कि स्पीकर तो हमारा ठीक था, यहाँ पे वायर का हमें प्रॉब्लम लग रहा है। यहाँ पे 2 वायर यहाँ पे जुड़ा होता है, तो दोनों वायर हमारा यहाँ पे प्रॉब्लम लग रहा है। दोनों मैंने सेपरेट चेक किया, नहीं बता रहा है। उसके बाद में जो है इसे हम खोलेंगे और यहाँ का क्या फंडा है, यहाँ का हमारा वायर में प्रॉब्लम है या इंटरनली कोई प्रॉब्लम हुआ है, तो देखेंगे। देखिए ये भी हमारा खुल गया। सेम वही प्रोसेस मैंने अपनाया, गैप में मैंने डाला स्क्रू ड्राइवर को और इसे हम निकाल दिए। देखिए ये जो है बाहर निकाल लेते हैं और यहाँ पर जो है मैं उसी तरीक़ा से चेक करता हूँ। यहाँ पर भी हमारा 2 वायर यहाँ पे जुड़ा होता है, तो दोनों वायर को यहाँ पे हम मल्टीमीटर से चेक करेंगे। तो चेक करने का प्रोसेस वही होगा। देखिए अभी मल्टीमीटर बजर रेंज में है और यहाँ पर अगर हम लगाएं तो यहाँ पर भी हमारा जो है रीडिंग मिलना चाहिए स्पीकर का, जो हमारा 50 के आसपास रीडिंग था। तो देखिए यहाँ पर भी रीडिंग नहीं है और यहाँ पर हमारा कोई रीडिंग नहीं दिखा रहा है। यहाँ पे अगर हम सेपरेट चेक करें तो यहाँ पर रीडिंग आ रहा है। यहाँ पर देखिए तो एक वायर इसमें सही है, इसमें 2 वायर होता है, तो एक वायर यहाँ पे सही है और एक वायर में यहाँ पे प्रॉब्लम हुआ है। तो एक वायर तो ऐसे इंटरनली का चेंज नहीं कर सकते, यहाँ पे दोनों जो है सेट का चेंज करना पड़ेगा। देखिए तो इससे हमारा ये कंफर्म हो गया कि वायर का प्रॉब्लम है, तो वायर को हमें चेंज करना होगा। तो वायर हमें कहाँ पे मिलेगा, तो जो भी आपका ख़राब ईयरफोन होता है उसका वायर यहाँ पे आप लगा सकते हैं, तो वही वायर यहाँ पे हम लगाएंगे। तो इससे पहले जो स्पीकर है, स्पीकर को हम यहाँ से हटा लेते हैं। यहाँ पे स्पीकर को डिसोल्डर करते समय ध्यान देना, यहाँ पे पतला पतला सा वायर होता है, तो आपका वायर कटे नहीं। तो आपको ये चीज़ आपको सावधानी बरतनी है। तो यहाँ पर दोनों स्पीकर को मैंने निकाल लिया है और यहाँ पे जो है मल्टीमीटर को हम रखेंगे बजर के रेंज में और प्रोसेस वही होगा। यहाँ पर हम चेक करेंगे, जो हमारा 50 के आसपास रीडिंग पहले मिल रहा था उसे हम टेस्ट करेंगे कि हमारा जो स्पीकर है यहाँ तो वायर तो कट तो नहीं गया। तो यहाँ पर हम एक बार चेक कर लेंगे। देखिए ये जो देख सकते हैं 53 यहाँ पे रीडिंग आ रहा है, तो ये ठीक है। यहाँ पर हम दूसरा को चेक करें, तो ये चलिए इसे भी हम चेक कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर भी जो है रीडिंग दिखा रहा है, तो ये भी ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, जो हमारा यहाँ पे वायर है, वायर को हमें निकालना है। तो यहाँ पे गांठ लगाया गया है, तो इसको हम खोल लेंगे और ये जो चीज़ है यहाँ से निकालेंगे। गांठ इसलिए लगाया जाता है कि हमारा जो है ये वायर टूटे नहीं, मतलब खिंचा के टूटे नहीं, तो इसलिए गांठ लगाना कंपल्सरी होता है। तो इस वायर को मैंने निकाल लिया, प्रोसेस यही होगा। इसको भी हम निकालेंगे। यहाँ पर हमारा गांठ है, इसे हम खोलेंगे और इस गुंडी को यहाँ से हम बाहर निकालेंगे और यहाँ से जो है हम इसे डिसोल्डरिंग कर लेंगे। अब इसके स्थान पे हमें क्या करना है, जो हमारा किसी भी पुराना ईयरफोन हो, टूटा फूटा कोई भी हो, ख़राब पड़ा हुआ, तो उसका वायर ले लेंगे। जैसे मैंने यहाँ पे लिया हूँ, यहाँ पे वाइट वायर मैंने लिया है क्योंकि हमारे पास ब्लैक नहीं था, तो वाइट वाला था, तो इसी को मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ। अगर यहाँ पे ब्लैक होता तो थोड़ा और ही ज़्यादा बेटर होता, बट हमारे पास अवेलेबल नहीं था, तो मैं ये जो वाइट है इसी को मैं यूज़ कर रहा हूँ। तो सेम उसी तरीक़ा से वही प्रोसेस अपनाएंगे। यहाँ पे मैंने लगा के और गांठ लगा लूँगा, जैसे पहले वाला में लगाया हुआ था। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोनों में मैंने गांठ लगा लिया है। अब यहाँ पे शोल्डर कैसे करना है, यहाँ पे आपको ये चीज़ पता होना चाहिए। बहुत से भाइयों को पता होता नहीं है कि इसका जो है शोल्डर कैसे होता है, क्योंकि यहाँ पे जो वायर होता है पूरा कवर्ड होता है, तो उसे कैसे शोल्डर करेंगे, वहाँ पे कैसे हम रांगा चढ़ाएँगे, तो ये चीज़ आपको यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ। देखिए यहाँ पे मैंने इसे छील लिया है और यहाँ पर भी हम छील लेते हैं और फिर मैं आपको दिखाता हूँ कैसे वहाँ पे रांगा चढ़ाएँगे। यहाँ पे रांगा को चढ़ाने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना होता है, ये जो वायर है इस पे आपको पेस्ट को अप्लाई करना होता है। तो चलिए यहाँ पे हम थोड़ा पेस्ट लगा लेते हैं। देखिए यहाँ पर आपको पेस्ट लगाने के बाद जो हमारा आयरन होता है, आयरन से ये जो पेस्ट है इसको हम मेल्ट करेंगे। तो यहाँ पे हम थोड़ा रंगा ले लेते हैं। देखिए पेस्ट को आप जैसे ही मेल्ट करेंगे तो उस एरिया पे हमारा रांगा चढ़ जाता है।
जैसे यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे मैं आपको फोकस करके दिखाता हूँ। देखिए दोनों पॉइंट पे हमारा रांगा चढ़ गया है। अब ये जो है शोल्डर हो सकता है आसानी से। वैसे हम बिना रांगा चढ़ाए इस पे शोल्डर करते तो नहीं होता। पहले आपका जो है इस वायर पे आपको शोल्डर चढ़ाना होता है। कोई भी आप ईयरफोन को रिपेयर कर रहे हैं या हेडफोन को रिपेयर कर रहे हैं तो इस तरीका का वायर आपको मिलता है, और सबसे पहले वहाँ पे रांगा चढ़ाइए, उसके बाद जो है आपका शोल्डर होगा। पहले पहले ही आप शोल्डर करना चाहेंगे तो शोल्डर नहीं होता है। तो यहाँ पर जो है ये मेरा एक स्पीकर हमारा कंप्लीट हो गया। यहाँ पर हम इसे लॉक कर लेंगे और दूसरा भी उसी तरीक़ा से जो है हम करेंगे। तो यहाँ पे चलिए वीडियो को थोड़ा फॉरवर्ड करते हैं और दूसरा स्पीकर भी हम सोल्डर करके यहाँ पे मैं आपको लास्ट में दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे दोनों स्पीकर जो है अब हमारा रेडी हो चुका है। दोनों स्पीकर को जो है मैंने यहाँ पे वायर लगा लिया है। अब जो है ये दोनों वायर को हमें यहाँ पे शोल्डर करना होगा। तो जैसे पहले था वैसे हमें करना होगा। तो चलिए यहाँ पर भी हम जो है यहाँ पे पहले शोल्डर लगा लेते हैं। तो प्रोसेस वही होगा। यहाँ पर हम थोड़ा पेस्ट को अप्लाई करेंगे और ये पेस्ट हम यहाँ पे मेल्ट करेंगे आयरन पे। तो देखिए यहाँ पर जो है रांगा चढ़ जाएगा और उसके बाद में जो है इसे हम सोल्डिंग कर सकते हैं। मतलब जहाँ पर हमें इसे लगाना है वहाँ पे लगा सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं एक को मैंने कंप्लीट कर लिया है और उसी तरीक़ा से जो है दूसरा को भी हम यहाँ पे शोल्डर करेंगे, उसी तरीक़ा से मेल्ट करेंगे और यहाँ पर जो है मैं कनेक्ट करूँगा। कनेक्ट करने के बाद चलिए इसे हम जो है पैकिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर जो है ये बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब इसे हमें टेस्टिंग करना होगा। तो टेस्ट करने के लिए इसे हमें ऑन करना होगा। तो चलिए ऑन कर लेते हैं। यहाँ पर चलिए मोबाइल से कनेक्ट करते हैं। यहाँ पर कोई हमारा जो है सॉन्ग को प्ले करते हैं और यहाँ पे जो है वॉल्यूम को फुल करते हैं। देखिए यहाँ पर जो है हमारा अभी सॉन्ग सुनाई दे रहा होगा। यहाँ पर सुन रहे होंगे आप। देखिए यहाँ पर पहले कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा था और अभी यहाँ पे आपको साउंड सुनाई दे रहा होगा। तो इस तरीक़ा से जो है इसमें फॉल्ट आता है, स्पीकर का प्रॉब्लम आता है, आपका वायर टूट जाता है। तो ज़्यादा इसमें कुछ प्रॉब्लम होता नहीं, यही छोटा सा कॉमन फॉल्ट होता है जिसे आप रिपेयर कर सकते हैं, अपने घर पर भी ठीक कर सकते हैं। चलिए आज की वीडियो को यही पेंट करते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।